आइए बैठिए, बोलिए प्रॉब्लम क्या हो रहा है? कमर में दर्द रहता है हमेशा। डॉक्टर को दिखाया है, इसमें नस दबाने का प्रॉब्लम दिखाया है। स्पाइनल थोड़ा हल्का टेढ़ा हो गया है। ये कब से प्रॉब्लम कब से हो रहा है? ये 4 महीना से। 4 महीने से हो रहा है। तो क्या झुकने में प्रॉब्लम हो रहा है? ये हल्का झुकने में भी प्रॉब्लम होता है, पैर उठाने में प्रॉब्लम होता है। अच्छा, काम क्या करते हैं आप? काम तो हम पहले एसी का करते थे, अभी टोटो चलाते हैं फिलहाल। ओ अच्छा, मतलब दर्द इतना ज़्यादा हो जाता है। ऐसे क्या पहले से भी थोड़ा थोड़ा दर्द था क्या? नहीं, पहले से नहीं था, अचानक से एक ही दिन में पूरा दर्द उठ गया। अचानक से उठा तो क्या डॉक्टर को सब बोला? डायग्नोसिस कुछ हुआ है? हाँ, तुम्हारा ही रिपोर्ट हुआ है पूरा। रिपोर्ट हुआ है, फोटो हुआ है। ठीक है, हम अभी सब कुछ देख के फिर हमको भी थोड़ा असेसमेंट करना होगा असली में क्या हुआ है, क्योंकि आप जैसे टेढ़ा चल रहा है, कुछ तो गड़बड़ हुआ है, शायद स्कोलियोसिस का शिकायत हो सकता है। ठीक है, हम थोड़ा देख लेंगे। पूरा टेढ़ा हल्का हो गया। ओके, अभी देख के फिर हम भी थोड़ा डायग्नोस कर देंगे। ओके, ये आप थोड़ा सा देखिए, आपको तो स्पाइन का हालत बहुत खराब हो गया। ये तो 2-4 दिन का चीज नहीं है, ये पहले से आपको दर्द हुआ था, आप ख्याल किए नहीं। जो हुआ है आपका स्पाइन, देखिए ऊपर से पूरा टेढ़ा हो गया, इसके अलाइनमेंट फुल चेंज हो गया है इसका। ये ऊपर से आके देखिए डोर्सल साइड आपका टेढ़ा है, फिर आके लंबर का ऊपर थोड़ा टेढ़ा हो गया। तो इधर आके इसीलिए आपको दाहिने तरफ आपको ज्यादा पेन हो रहा है ना, तो इसीलिए दाहिने तरफ पेन हो रहा है। ऐसे आपका गैपिंग सही है, लेकिन इसका अलाइनमेंट सही नहीं है। ठीक है, हम लोग देखते हैं, लेकिन ये पूरा अभी अभी सही नहीं होगा, थोड़ा समय लगेगा। सीटिंग 10-12 सीटिंग 14 सीटिंग लेने में थोड़ा लाइन में आ जाएगा। और जो प्रॉब्लम थोड़ा कुछ रहेगा ना, वो 6-7 महीना लगेगा थोड़ा पूरा हटने में। फिर भी सावधान से रहना चाहिए, थोड़ा केयर करना चाहिए। ओके, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। ठीक है, इधर कुछ प्रॉब्लम है? दर्द है क्या? इधर कुछ? Breathe in, breathe out.
थोड़ा करवट हो, ठीक, सही। सामने का शुरू होगा। लॉक, होल्ड, थोड़ा ऊपर दबना है, 20% प्रेशर, रिलैक्स, फिर रिलैक्स, फिर रिलैक्स। ट्वेंटी परसेंट प्रेशर, रिलैक्स, फिर रिलैक्स, फिर रिलैक्स। ब्रीथ इन, आउट। Breathe in, out. छोड़ दीजिए और एक बार। ओके ओके। PSI मैनिपुलेशन थोड़ा होना चाहिए, इसको अंदर ले जाइए एमिटी करके, रिलैक्स, फिर रिलैक्स, फिर रिलैक्स। दूसरा पैर इधर, गुड जॉब। फिर अगेन रिलैक्स, थोड़ा ऊंचा करके देखिए, और ऊंचा, छोड़ दीजिए, फिर उसको छोड़। एकदम सही है। थोड़ा चल के देखिए कैसे है। अभी हल्का लग रहा है, आराम आराम हो रहा है। तो दोनों पैर में भार बराबर हो रहा है। ओके, थोड़ा पीछे घूम जाइए ना, थोड़ा आगे चलिए। अभी सही लग रहा है। थोड़ा डायना अभी भी टिल्ट है, इधर अभी भी टिल्ट लग रहा है, थोड़ा इसमें ख्याल करना होगा। ठीक है, ओके, थैंक यू। तो
आपको अभी आना है 10-15 दिन आना है, फिर जाके जैसे जैसे हम एर्गोनॉमिकली आपको चेकिंग करने बोलेंगे घर पे, जैसे ख्याल करना बोलेंगे ऐसे केयर आपको करना होगा। ओके, थैंक यू।